नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर मनप्रीत कौर महक एक्यूप्रेशर सेंटर से आप सभी लोगों का स्वागत करती हूँ। आज मैं जो आपके लिए लेकर आ रही हूँ वो है आजकल के सीज़न में जो बच्चों को ठंड लग जाती है, कोल्ड कफ इजी लग जाता है, उससे बचने के लिए आप कलर थेरेपी में उसका इस्तेमाल कैसे कर सकते हैं उसके बारे में बता रही हूँ। अगर दोस्तों मेरा ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ उसको सब्सक्राइब करिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा लाइक दीजिएगा और अपने व्यू भी दीजिएगा। तो चलिए आओ दोस्तों, अब हम अपने टॉपिक या विषय के रूप में चलते हैं। सबसे पहले रेड कलर लेंगे। रेड कलर एनर्जी का प्रतीक होता है, प्रोटेक्शन के लिए इसको हम कलर थेरेपी में यूज़ करते हैं। तो देखिए, हम अपने लेफ्ट हैंड में इसका प्रयोग करेंगे। किस तरीके से वो मैं अभी आपको बता रही हूँ। इस तरीके से हम हाथ में लंग्स के कॉरस्पॉन्डेंस के रूप में रेड कलर इस प्रकार से लगाएंगे। इस प्रकार ये लगाने से हमारे ब्रीथिंग में, सांस लेने में जो तकलीफ होती है, जो छाती के अंदर में कफ जमा हो जाता है, उसमें सांस रुक रुक कर आने लगती है, ब्रीथिंग में प्रॉब्लम होने लगती है, उस सभी चीज़ों में ये काम आएगा और अपनी सर्दी को बचाएगा। हमारे लंग्स के साथ साथ हमको गले की भी प्रोटेक्शन लेनी पड़ेगी। उसके लिए हमको इस प्रकार से गले के कॉरस्पॉन्डेंस के रूप में इस तरीके से हमको एक रेड कलर की लाइन खींचनी है। देखिए दोस्तों, इस प्रकार से हमें सिर्फ लेफ्ट हैंड का यूज़ करना है। इस तरह लगाने से आपको सामान्य सर्दी, खांसी, कोल्ड, कफ जिसको बोलते हैं, उसमें आपको तुरंत आराम मिलेगा। थैंक यू।